नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। आज सृष्टि होची घूर्णिपलय जार प्रभाव में राज्य में देखा मिल प्रबल वर्षा सारा राज्य में देखा मिल लगाण वर्षा उपकूल उत्तर में अति प्रबल वर्षा नहीं चेतावनी रखिला विभाग। आसंता 28 पर्यंत राज्य में भारी अति भारी वर्षा देखा मिल एपटे राज्य में सक्रिय कालबैशाखी प्रभाव में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा जारी रही। आज मयूरभंज समेत 11 जिले में कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात लगी रधिकांश स्थान में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर मध्य वर्षा हो। पाणीपाग विभाग मिलता सूचना अनुसार बालेश्वर समेत 19 जिला को जारी होती येलो वार्निंग घड़घड़ी सह वज्रपात लगी रही। तेज नजर पकातु कौन रही आसुवा घूर्णिबलय को नहीं बड़ अपडेट। आज घूर्णिबलय केउठी सृष्टि होची ओडिशार केउठी यह स्थलभाग छुईब यार प्रभाव में केउ 4 जिला को जारी होती अति प्रबल वर्षा नहीं चेतावनी। वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करूँ। तो भारतीय पाणीपाग विभाग आसला पुणी बड़ सूचना उत्तर पश्चिम बंगोपसागर संलग्न आंध्र उपकूल और दक्षिण ओडिशा उपकूल घूर्णिबलय सृष्टि होती लघुचाप रूप नहीं पारे बोली एभली पूर्वानुमान करछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। ओडिशार विभिन्न स्थान में देखा मिल भारी अति भारी वर्षा विशेषकर उत्तर ओडिशा समेत उपकूल ओडिशा अत्यंत प्रबल वर्षा नहीं सूचना रखिछि विभाग। एपटे आउ एक ट्रप लाइन उत्तर प्रदेश दक्षिण उत्तर पश्चिम बंगोपसागर दे झारखंड और उत्तर ओडिशा जाए लंबिछि। यह दुईटी सिस्टम प्रभाव में राज्य में आगामी 7 दिन जाए लगी लगाण वर्षा जार प्रभाव में आगामी 24 घंटा मध्य सर्वाधिक वर्षा मयूरभंज केउझर सुंदरगढ़ नवरंगपुर समेत कलाहांडी रायगड़ा गजपति कंधमाल झारसुगुड़ा संबलपुर और देवगढ़ जिले में देखा मिल भारी वर्षा स्थाने स्थाने प्रबल अति प्रबल वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी और वज्रपात लगी रही 70 ରୁ 110 मिलीमीटर मध्य वर्षा नहीं चेतावनी रखिला विभाग। एपटे बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम नुआपड़ा बौद्ध सोनपुर ढेंकानाल अनुगुल बरगढ़ कोरापुट बलांगीर मालकानगिरी जिले में देखा मिल घड़घड़ी सह वज्रपात। ए समस्त जिला को येलो वार्निंग सह चेतावनी रखिछि विभाग। आगामी 24 घंटिया वर्षा वज्रपात ने अधिकांश स्थान को अलर्ट जारी होइछि।